नूह और तूफान असीम। नूह एक नेक आदमी था जो खुदा की इबादत करता था। हर किसी ने खुदा की नाफरमानी की और उससे अदावत रखी। एक दिन खुदा ने दिल दहला देने वाली बात की, मैं इस गुनाह भरी दुनिया को तबाह कर दूंगा, सिर्फ तेरा घराना बचेगा। खुदा ने नूह को खबरदार किया कि एक अजीम सैलाब आएगा और ज़मीन को पानी से डुबो देगा। नूह को हुक्म दिया गया कि अपने लिए, अपने ख़ानदान और बहुत से जानवरों के लिए इतनी बड़ी कश्ती बनाए जो उनके लिए काफ़ी हो। खुदा ने नूह को ऐन मुताबिक हदायत भी दी और नूह काम में लग गया। हो सकता है लोगों ने उसका बहुत मजाक भी उड़ाया जब उसने उनको बताया कि वो क्यों कश्ती बना रहा है। वो लोगों को खुदा के बारे में बताता भी रहा, लेकिन किसी ने उसकी एक बात ना सुनी। नूह का ईमान बहुत मजबूत था। उसका ईमान था कि खुदा ऐसी बारिश लाने वाला है जैसी आज तक कभी ना हुई हो। जल्द ही कश्ती तैयार हो गई कि उसमें सब अशियाई ज़रूरत रखी जाएं। अब जानवर भी आ गए। खुदा ने सब जानवरों में से एक एक जोड़ा लिया, लेकिन कुछ में से 7 इकसाम के भी लिए। छोटे बड़े सब जंगली जानवरों ने कश्ती की राह ली। शायद लोग आवाज़ें लगा लगा कर उसकी तौहीन कर रहे थे। जब नूह जानवरों समेत कश्ती में जा रहा था, वो खुदा के खिलाफ गुनाह करने से बाज ना आए। उन्होंने उससे कश्ती में दाखिल होने के लिए भी ना पूछा। आखिरकार तमाम जानवर और परिंदे जब कश्ती में सवार हो गए तो खुदा ने नूह से कहा, कश्ती में आ। नूह और उसकी बीवी और उसके 3 बेटे अपनी बीवियों के साथ कश्ती में दाखिल हुए और खुदा ने दरवाज़ा बंद कर दिया। फिर बारिश आई और असीम बारिश ने 40 दिनों और 40 रातों में ज़मीन को डुबो कर रख लिया। तूफान के पानियों ने तमाम कस्बों और इलाकों को डुबो दिया, और जब बारिश रुकी तो पहाड़ तक भी पानी में डूब चुके थे, और हर वो चीज़ जो सांस लेती थी वो मर गई। जब पानी की सतह बुलंद हुई, कश्ती बिल्कुल ऊपर आकर तैरने लगी। हो सकता है कि अंदर बहुत खौफ और अंधेरा हो सकता है कश्ती बहुत हचकोले खाती हो, बहुत खौफनाक हो, लेकिन कश्ती नूह और उसके घराने के लिए तूफान में पनाहगाह थी। तूफान के 5 माह बाद खुदा ने खुश्क हवा चलाई। आहिस्ता आहिस्ता कश्ती अरारात के पहाड़ों पे आके रुक गई। नूह मज़ीद 40 दिन तक कश्ती में रहा, जब तक कि पानी नीचे ना उतर गया। पहले नूह ने एक कौवे और एक फाख्ता को खिड़की से बाहर भेजा, और कोई टिकने की जगह ना पाकर फाख्ता नूह के पास वापस आ गई। 1 हफ्ता बाद नूह ने फिर कोशिश की। फाख्ता अपनी चोंच में जैतून का नया पत्ता लेके आई। अगले हफ्ते फिर नूह जान गया कि ज़मीन खुश्क हो गई है, क्योंकि इस बार फाख्ता वापस ना आई। खुदा ने नूह से कहा कि अब कश्ती से बाहर आने का वक्त है। नूह और उसके ख़ानदान ने मिलकर सब जानवरों को कश्ती से उतारा। नूह ने खुदा की बहुत शुक्रगुजारी की। उसने मज़बा बनाया और खुदा की इबादत की, जिसने उसको और उसके ख़ानदान को खौफनाक तूफान से बचाया। खुदा ने नूह से एक हैरान कुन वादा किया कि वो इंसान के गुनाह की अदालत के लिए कभी सैलाब नहीं लाएगा। खुदा ने अपने वादे की याद दहानी के लिए एक निशान भी बख्शा, और कौसे कज़ा उसके वादे का निशान है। नूह और उसके ख़ानदान ने तूफान के बाद नई शुरुआत की। वक्त गुजरने के साथ साथ
اس کی نسل نے زمین کو بھر دیا۔ دنیا کی تمام قومیں نوح اور اس کے بچوں کی اولاد سے ہی آئیں۔ 16 خدا نے دنیا سے محبت رکھی ہے، اسی لیے اس نے اس کو اپنا بیٹا دیا ہے۔ خدا نے اپنا بیٹا دیا تاکہ ہر آدمی جو اس پر ایمان لا جو کھوتا نہیں مگر ہمیشہ کی زندگی پاتا ہے۔